इन तस्वीरों को देखिए, ये देखिए, फिर ये देखिए, फिर ये देखिए। ये सारी तस्वीरें हमारे आराध्य देवताओं की हैं। ये हमारे देवता समान है, मगर कुछ बहनचोद भोंसड़ी के लंड माधरचोद कितना ही मना कर लो, लेकिन ऐसे कुत्ते के लंड बराबर हैं जो सारे सीधे ही नहीं हो रहे हैं। मतलब इनको गलत बताने की एक के ऊपर एक मतलब रंडी रोना अपना छोड़ नहीं रहे हैं। कितना ही मना कर लो, कितना ही समझा लो, मगर सालों के रईस नहीं पड़ रही है गांड में। साले बहनचोद कहीं के।